चेवरलेट स्पार्क की गाड़ी है। अभी इसका पाइप लीकेज है, फ्यूल बहुत ज़्यादा लीकेज कर रहा है, तो मैं इसका फॉल्ट क्लियर करने के लिए जा रहा हूँ। अभी मैं इसका फॉल्ट क्लियर करने के लिए जा रहा हूँ। तो अभी इसका नीचे से अच्छे से आपको दिखा देता हूँ कि पाइप कहाँ डैमेज हुआ है और कैसे। ये देखिए, पहले से ही पाइप डैमेज हुआ है, तो इसको किसी ने ऑल्ट्रेशन किया है, पता नहीं क्या क्या बांधा है। तो इसको हम पूरा क्लीन करके ओपन करके नया से अपना हमारा वाला जो प्रोफेशनल वाला जो कॉलर रहता है, मैं उसको लगा के इसको अच्छे से जॉइंट कर देता हूँ। तो वो लीक नहीं करेगा। ऐसा कुछ भी बांधेगा तो वो लीक कंपलसरी करेगा ही करेगा। तो ये पाइप आके 8 mm का पाइप है। तो मैं इसको 8 mm का जो हार्डवेयर में मिलता है कॉलर बोल के, तो मैं 8 mm का कॉलर जॉइंट लेके इसको मैं लगाता हूँ। अभी देखिए दोस्तों, थोड़ा वीडियो मैंने स्पीड किया है। तो मैं ये अच्छे से सारा कुछ क्लीन करके काट कूट के, और इसको अच्छे से सावधानी से काटना ताकि कुछ डैमेज ना हो। गलती से भी कुछ भी डैमेज होगा तो हमारे को ही मुश्किल होता है। तो इसको अच्छे से काट के, क्लीन से काट के, पाइप को डैमेज करे बगैर थोड़ा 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 करके इसको काट के पूरा बाहर निकाल देते हैं। और निकालने के बाद हम इसको नया वाला कॉलर जॉइंट लगाते हैं। तो मैं इसको अच्छे से काट लेता हूँ एक हिसाब से। देखिए, एकदम आराम आराम से, एकदम आराम आराम से काटना पड़ता है। तो हम इसको अच्छे से काट के, देखिए ऐसे करके इसको निकालिएगा एकदम आराम आराम से। ज़्यादा उस पर फोर्स नहीं डालना पाइप पे। ज़्यादा पाइप पे फोर्स डालेंगे तो वो प्लास्टिक का पाइप रहता है, तो वो फटने का चांसेस ज़्यादा रहता है। अगर ये फट गया तो और भी ज़्यादा दिक्कत आ जाएगा काम में। तो पाइप छोटा हो जाएगा तो काम करने में मज़ा नहीं आएगा। ठीक है ना दोस्त। अब देखिए, इसको अच्छे से काट लेता हूँ मैं एकदम आराम आराम से, हल्का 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 बोल के काम कट करके। इसको जितना आराम से हो उतना आराम से कीजिए काम में। अच्छे से साफ़ करना पड़ेगा उसको, क्योंकि नहीं तो कपलर अंदर नहीं जाएगा। जो कनेक्टर है 8 mm का, अगर हाफ mm भी ज़्यादा रहेगा तो वो कनेक्टर अंदर नहीं जाएगा, क्योंकि वो प्रेशर को बहुत ज़्यादा लॉक करता है। देखो भाई, इसको मैंने अच्छे से बना दिया है। इसको पूरा क्लीन करके इसको ओरिजिनल जेन्युइन काम कर दिया है। अभी एकदम मस्त लाइफ लॉन्ग चलेगा। प्रेशर वजर पूरा मैंने चेक कर लिया है, इसका लॉक भी पूरा चेक कर लिया है। अभी ये चलेगा एकदम मस्त। देखिए, ये मैंने पूरा एकदम अच्छे से फिटिंग कर दिया। इसका फाइनल फिटिंग भी हो गया है। ये अभी एकदम रेडी है चलने के लिए। अभी मैं इसको एक और दोबारा चाबी ऑन ऑफ करके चेक कर रहा हूँ। चाबी ऑन, ऑफ, ऑन, ऑफ, ऑन। तो इसका मतलब एकदम सही है। चेवरलेट स्पार्क गाड़ी है और उसका काम पूरा हो गया। तो अभी मैं जा रहा हूँ इसको स्टार्ट करने के लिए। अभी मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। इग्निशन ऑन किया, इग्निशन चालू हो गया, और मतलब इसका मोटर का आवाज़ आ रहा है। अभी मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। गाड़ी स्टार्ट हो गया। गाड़ी अभी एकदम रनिंग में है।